अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं? कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त भाई बख़ैर आफियत होंगे और मज़े में होंगे। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो दोस्तों। और आज की जो वीडियो है तो टोयोटा एक्वा के एक ट्रबल कोड के बारे में है, P0303 सिलेंडर 3 में मिसफायर डिटेक्टेड। दोस्तों ये ट्रबल कोड नॉर्मल सा कोड है, बहुत सारे लोगों ने इसको फेस किया होगा, लेकिन मैंने सोचा मैंने इस ट्रबल कोड को फेस किया है तो सोचा अपने भाइयों के साथ इस ट्रबल कोड को शेयर करूं ताकि हम इसको रिपेयर मैनुअल की देख सकें कि हमारे पास ये ट्रबल कोड जब आता है तो हमारे पास इसकी रीज़न्स क्या हो सकती हैं और किन वजह से ये होता है। तो दोस्तों गाड़ी वाले का कहना ये था कि जब ये ट्रबल कोड इनको देखने को मिल रहा था तो उस टाइम पे जो चेक इंजन लाइट है वो फ्लैश कर रही थी। और दोस्तों ये ट्रबल कोड आप देख सकते हैं। सबसे पहले हम इसका डिस्क्रिप्शन एरिया पढ़ते हैं दोस्तों। और डिस्क्रिप्शन एरिया में इसके ये लिखा हुआ है दोस्तों कि जब हमारी गाड़ी के ऊपर ये ट्रबल कोड आता है तो गाड़ी के ऊपर जो है हाइड्रोकार्बन जो होते हैं वो इंटर हो जाते हैं 3 वे कैटालिटिक के अंदर। दोस्तों जो हमारा फ्यूल है, ज़्यादातर जब हमें ये ट्रबल कोड देखने को मिलता है और उसमें अगर हमारी चेक इंजन लाइट फ्लैश कर रही है दोस्तों, तो ये बहुत ही ख़तरे का सिग्नल है। इसमें हमारा जो कैट है वो उसके टूटने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं दोस्तों। और उसमें टूटने के चांसेस क्यों होते हैं? क्योंकि हमारा जो फ्यूल है वो बग़ैर बर्न हुए उसके ऊपर स्पार्क नहीं आ रहा होता है। इग्निशन कॉइल की वजह से कोई इग्निटर जो है वो काम नहीं कर रहा होता, या फिर हमारा जो स्पार्क प्लग है उसके फेलियर की वजह से हमारा कंबस्शन नहीं हो रहा होता दोस्तों। और जो फ्यूल है वो अनबर्न होके वो जा रहा होता है कैट की तरफ। और कैट जो है दोस्तों, गाड़ी गर्म होती है, कैट उस वक्त गर्म होता है तो उधर जाके तो वो क्या होता है, वहाँ पे जाके वो कैट को डैमेज करता है। और दोस्तों अगर ये ज़्यादा हो तो आपने बहुत सारी गाड़ियों को देखा होगा, कैट जो है तो सेंटर में से डैमेज होता है। उसके डैमेज होने की यही वजह होती है। कुछ लोग समझते हैं कि किसी ने एसिड डाल के कर दिया, लेकिन ऐसा नहीं होता है दोस्तों। वो मिसफायर की वजह से जो है तो उसके अंदर ये ट्रबल कोड आ गया होता है। और फर्दर जब ECU ये ट्रबल कोड डिटेक्ट करता है तो उसके ऊपर जो उसका इंजेक्टर होता है दोस्तों, इंजेक्टर के ऊपर फ्यूल को भी कट ऑफ कर देता है। और दोस्तों ये जब ट्रबल कोड हमारे पास देखने को मिलता है, ज़रूरी नहीं कि हमारा जो है तो वो स्पार्क प्लग या इग्निशन कॉइल के अंदर प्रॉब्लम हो। हमारी और भी बहुत सारी रीज़न्स हो सकती हैं जिसकी वजह से हमें मिसफायर देखने को मिल सकता है। और दोस्तों ये जो मिसफायर है इसको हम देखते हैं हमारे पास ट्रबल एरिया क्या है। तो जब इसको 2 ट्रिप डिटेक्शन लॉजिक में करता है। फर्स्ट टाइम पे जब इसको मिसफायर डिटेक्ट किया जाता है तो आपको चेक इंजन लाइट नहीं दी जाती। दूसरी ट्रिप में दोबारा जब इस यूज़ को मॉनिटर करता है कि मिसफायर हो रहा है तो तब हमें चेक इंजन लाइट देखने को मिलती है। और इसके सिलेंडर में होता है और एक हमें स्पेसिफिक किसी ना किसी सिलेंडर में मिसफायर देखने को मिलता है। और दोस्तों इसकी ख़ास वजह क्या हो सकती है? ट्रबल एरिया में हम देख सकते हैं ओपन और शॉर्ट इन इंजन वायर हार्नेस, कनेक्टर कनेक्शन, वैक्यूम होजेस कनेक्शन, इग्निशन सिस्टम, फ्यूल इंजेक्टर असेंबली, फ्यूल प्रेशर, मास एयर फ्लो मीटर सब असेंबली, इंजन कूलेंट टेम्परेचर सेंसर, compression pressure, valve clearance, valve timing, PCV valve and hose, PCV hose connection, intake system, EGR valve assembly and ECM। वो तो हमें जो है तो सिर्फ इंजेक्टर प्लग या कॉइल चेक करनी है, हमने इन चीज़ों को भी चेक करना है क्योंकि कुछ बाज़ औक़ात इन चीज़ों की वजह से भी मिसफायर अकर होती है। ठीक है दोस्तों, अब इन चीज़ों का क्या किरदार है इनटेक के साथ? दोस्तों अगर किसी सिलेंडर के अंदर प्रॉपर एयर नहीं जा रही तब भी मिसफायर हमें देखने को मिल सकता है। ठीक है, और या फ्यूल नहीं जा रहा या फिर हमारा जो स्पार्क है वहाँ पे रीच नहीं हो रहा तब भी हमें ट्रबल कोड देखने को मिल सकता है। और ये है दोस्तों इसके कुछ जो है तो इन्फॉर्मेशन जो हम आपके साथ शेयर करते हैं। DTC स्टोर indicates that the misfire have been detected in different cylinders at different time. DTC P0300 is used to several misfire cylinder are detected at the same time। जब सेम टाइम पे हमारे पास जब P0300 आएगा तो उसका मतलब मल्टी सिलेंडर मिसफायर है। और उसके बाद जो है दोस्तों हमें कुछ कंडीशंस बताई जा रही हैं। एक्सेसिव नंबर ऑफ मिसफायर अप्रोक्सीमेटली 10 to 70 मिसफायर पर 1000 क्रैंकशाफ्ट रेवोल्यूशन। जब हमारा 1000 RPM के ऊपर 10 से 70 मिसफायर होते हैं तो तब हमारे पास मिसफायर उसको कैलकुलेट किया जाता है। और उस टाइम पे हमें जो है मिसफायर का एक दफ़ा जो है तो ट्रबल कोड सिर्फ लग जाएगा, चेक लाइट ऑन नहीं होगी। और दोबारा जब उसको डिटेक्ट किया जाएगा तो तब हमारे पास जो है तो चेक इंजन लाइट भी ऑन हो जाएगी। और ये देख सकते हैं हमारे पास 200 क्रैंकशाफ्ट रेवोल्यूशन डिटेक्टेड में अगर हमारे पास मिसफायर डिटेक्ट होता है दोस्तों
3 टाइम्स, तो हमारे पास क्या होगा दोस्तों, उसमें हमारा कैट को ख़राब करने के लिए ये काफ़ी होता है। और इतना मिसफायर जो है तो कैट को ख़राब कर सकता है। तो मिसफायर के साथ दोस्तों अगर किसी आपकी गाड़ी है तो आपने बिल्कुल इसके साथ कंप्रोमाइज़ नहीं करना। अदरवाइज़ आपका कैट अगर डैमेज हो गया तो कैट आपका काफ़ी एक्सपेंसिव होगा। हम देख सकते हैं इसकी जो हमारे पास कंडीशंस हैं, हमें कुछ इनटेक एयर टेम्परेचर की वैल्यूज़ बताई जा रही हैं एनेबल कंडीशन में। टिपिकली एनेबल कंडीशंस अदर फॉलोइंग कंडीशन इज मेट, ए और बी, इंजन कूलेंट टेम्परेचर सेंसर स्टार्ट, इंजन कूलेंट टेम्परेचर। तो दोस्तों जब भी हमारे पास ये ट्रबल कोड आता है, ठीक है, ये आपके साथ कुछ फर्दर इन्फॉर्मेशन, अगर हमारे पास, क्योंकि एक्वा जो है तो हाइब्रिड गाड़ी है दोस्तों, तो हमने हाइब्रिड को जो है तो मेंटेनेंस मोड में डाल के लाजमी चेक करना है। अगर हम गाड़ी को मेंटेनेंस मोड में नहीं डालेंगे तो खड़े गाड़ी का हमें पता नहीं चलेगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हमने क्या करना है, 1000 2000 3000 आरपीएम तक उसको चेक करना है। 10-15 मिनट तक हमने उसको मॉनिटर करना है। अगर फिर भी हमारा जो है तो मिसफायर मॉनिटर हो रहा है, मिसफायर जो है अकर हो रहा है, तो फिर हमने फर्दर क्या करना है दोस्तों, प्रोसीड करना है। और हमने जो है तो इग्निशन कॉइल्स को चेक करना है दोस्तों। कॉइल्स को हमने कैसे चेक करना है, कॉइल्स को हमने ऊपर से खोल के और बाहर निकाल के चेक करना है कि हमारे कॉइल्स जो हैं वो स्पार्क जनरेट कर रही हैं या नहीं कर रही। हमारा इग्निटर सर्किट जो है वो बिल्कुल ठीक है या ठीक नहीं है। ठीक है दोस्तों, और जैसा कि आपको यहाँ पे इलस्ट्रेशन में भी बताया जा रहा होगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं कॉइल को निकाल के आपने कोई एक्स्ट्रा प्लग उसके अंदर लगा के आपने उसको बॉडी के साथ चेक कर लेना है स्पार्क को अच्छी तरह से। और दोस्तों इसी तरह चारों के चारों कॉइल्स को चेक करना है। अगर हमारा स्पार्क ठीक है तो फिर आपने क्या करना है, स्पार्क किसी भी स्पार्क प्लग को निकालना है। अगर हमारे पास 1 सिलेंडर का मिसफायर है तो हमने क्या करना है, 1 जो सिलेंडर हमें बताया जा रहा है मिसफायर का, और अगर 1 सिलेंडर है तो लेफ़्ट साइड से 1 काउंट होगा, 1 2 3 एंड 4। और ये देख सकते हैं ये इसकी जो है तो टाइमिंग है दोस्तों इंजन की। अगर किसी भाई ने इंजन के अंदर काम किया, उसकी टाइमिंग के अंदर मसला आ रहा है और उसकी वजह से मिसफायर आ रहा है, तो ये कॉजेज़ भी हो सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि चलती गाड़ी पे ही अगर आए, हो सकता है कि किसी मैकेनिक ने भाई ने काम किया और उसकी वजह से भी आ सकता है। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा जो हमारे पास ईजीआर वाल्व्स की जो होजेज़ होती हैं, हमने उनको अच्छी तरह से चेक कर लेना है। इसके अलावा दोस्तों जो है तो हमने ईजीआर के होजेस को चेक करने के बाद हमने ईजीआर वाल्व को चेक करना है, उसको एग्जामिन कर लेना है। और दोस्तों हमने इंजेक्टर्स को भी जो है तो एग्जामिन करना है। लेकिन अगर हमारी चेक इंजन लाइट फ्लैश करती है जब ट्रबल कोड आता है, तो इसका मतलब हमारे इंजेक्टर्स ठीक हैं और हमारे जो है तो स्पार्क में ही प्रॉब्लम है, या हमारे इनटेक सिस्टम या इनटेक एयर की लाइन में ही कोई प्रॉब्लम हो सकता है। इसके अलावा दोस्तों आपको बताते हैं, हमारे पास जब गाड़ी में ट्रबल कोड आए तो उसमें हमने वाल्व क्लियरेंस कैसे करनी होती है, वाल्व क्लियरेंस कैसे की जाती है वो भी आपको बताता हूँ। ये तो आपको इग्निशन कॉइल को बताया। इसके बाद हम आपको बताते हैं स्पार्क प्लग को। तो आज स्पार्क प्लग को आपने मैगर के साथ टेस्ट करना है, ठीक है दोस्तों। और जो हमारे पास स्पार्क प्लग की जो गैप होता है दोस्तों, एक्वा के जो स्पार्क प्लग है उसमें इस वीडियो में फर्दर जो है तो मैनुअल में हमें स्पार्क प्लग का नंबर भी दिखाया जाएगा। और जो स्पार्क प्लग के बीच में जो गैप है, ये देख सकते हैं स्पार्क प्लग इसमें लगा हुआ है FK16R। और इसका जो दोस्तों ये देख सकते हैं 0.7 mm से लेके 0.8 mm तक इसके बीच में गैप होना चाहिए। तो आपने अगर स्पार्क प्लग का गैप सेट करना है, यूज स्पार्क प्लग है तो आपने ऐसे सेट करना है। और दोस्तों आपने इस कोड को क्लियर करने के लिए, अगर स्पार्क प्लग पे आपका शक है तो आप जिस नंबर का, जिस सिलेंडर का स्पार्क प्लग प्रॉब्लम कर रहा है, आपने उसको दूसरे से रिप्लेस करके चेक कर लेना है कि हमारा स्पार्क प्लग, अब अगर हमारे पास दूसरे सिलेंडर का कोड आ रहा है तो उसका मतलब हमारा स्पार्क प्लग है। अब ये देख सकते हैं, ये है हमारे पास इसकी वाल्व क्लियरेंस। और दोस्तों एग्जॉस्ट की एंड इनटेक की जो वाल्व क्लियरेंस है, दोनों में डिफरेंस होता है। इनटेक के लिए 0.15 mm होता है और एग्जॉस्ट के लिए 0.25 mm होता है, और स्पेसिफिक वैल्यू इसमें डिफाइन है।